ये जालिम हिचकियाँ थमती क्यों नहीं आखिर? ये जालिम हिचकियाँ थमती क्यों नहीं आखिर? किसके जहन में आकर यूं थम सा गया हूँ मैं। ओ भाई, तुम नहीं थमे किसी के जहन में, तुम्हारा वोकल कॉर्ड थम चुका है। हाँ जी, हिचकी आने की वजह ये नहीं कि कोई आपको याद कर रहा है, बल्कि इसका मेन रीजन हमारा खुद का डायाफ्राम। जी, ये डायाफ्राम लंग्स के बिल्कुल ठीक नीचे होता है। जब हम ब्रीथ इन करते हैं तो हमारा डायाफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करता है और हमारे लंग्स में ऑक्सीजन भर जाती है, या ये कहें कि हवा। और जब डायाफ्राम रिलैक्स करता है तो हवा बाहर आ जाती है, जिसे हम ब्रीथ आउट कहते हैं। लेकिन ये हिचकियाँ आती क्यों हैं? हिचकी आने का सबसे मेन रीज़न है जब भी आप जल्दी खाना खाते हैं या बहुत खाना खा लेते हैं, या फिर आपके पेट में एसिडिटी बन जाती है, तब हमारा दिमाग डायाफ्राम को सिकुड़ने का सिग्नल देता है। इस प्रकार डायाफ्राम कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता और खूब सारी हवा एकदम से हमारे गले में भर जाती है। तो हमें हिचकी आती क्यों है? हमें हिचकी आती इसीलिए है, और इसके साथ जो आवाज़ आती है उसका कारण है हमारे गले में मौजूद वोकल कॉर्ड का एकदम से बंद हो जाना। को जानकर हैरानी होगी कि सिर्फ इंसानों को ही नहीं बल्कि जानवरों को भी हिचकियाँ आती हैं, और साथ ही गर्भ में पल रहे बच्चे को भी हिचकियाँ आती हैं। जी हाँ, गर्भ में पल रहे छोटे बच्चों को भी हिचकियाँ आती हैं। तो क्या इसे रोका नहीं जा सकता? बिल्कुल, इसे हम रोक सकते हैं, और कभी कभी बिना कुछ किए भी हिचकियाँ रुक जाती हैं। इसके अलावा कुछ लोग चीनी खाकर, नींबू व शहद का सेवन कर इसे रोकने का प्रयास करते हैं। थैंक्स। अगर ये अमेजिंग फैक्ट आपको पसंद आया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ये वीडियो लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करें, और नेक्स्ट वीडियो का वेट करें। थैंक यू।